गाड़ी की यहाँ से हाइट उठाने का प्रोसेस क्या होता है। तो ये गाड़ी जो है हाइट में इतनी थी, ये मैंने उठा दी इस साइड से, तो इसलिए जो है आपको मैं दूसरी तरफ का ये शॉकर और ये पेड़ मेरे पास है। तो इसमें क्या होता है, कंपनी छोटा पेड़ देती है, हम इसमें ये और साइज़ का पेड़ लगाएंगे। इसकी मदद से क्या करेंगे, गाड़ी की ये वाली हाइट में उड़ जाएगी। इससे फ़ायदा क्या होगा हमें कि डिग्गी में कभी लोड लाना पड़ेगा या आवर सवारी बिठानी पड़ जाती है कभी कभी, तो उससे हमारी गाड़ी का जो गैप है टायर का वो ख़त्म नहीं होता। नहीं तो टायर जो है हमारा या कुछ आपस में टकराने की आवाज़ आने लगती है, जिसकी वजह से हम गाड़ी की इस पेड़ की मदद से गाड़ी की हाइट उठाएंगे। आपको उधर की तरफ दिखाता है, इसमें ये पेड़ लगा होता है, लेकिन हम ये और साइड का पेड़ इसमें लगाएंगे। क्या है कि शॉकर का एक बोल्ट यहाँ पर ये लगा हुआ होता है और एक बोल्ट यहाँ पर होता है। हम ये दो बोल्ट ओपन करेंगे और इंजन की मदद से हम इस बोल्ट को ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं ये बोल्ट बाहर आ गया। ये शॉकर का बोल्ट है, ये इस वाले हिस्से में लगा हुआ है। यहाँ पर एक दूसरा लगा हुआ है नीचे वाला बोल्ट। ये आप देख सकते हैं ये शॉकर बाहर आ गया। इसमें जो है ये बोल्ट काफ़ी और साइड का 750 एनएम टॉर्च की गन है, उसके बाद भी ये बोल्ट काफ़ी परेशानी तो खुला। तो अब हम ये शॉकर भी रिप्लेस कर देंगे और ये पेड़ कहाँ लगेगा ये आपको दिखाएंगे। ये पेड़ यहाँ पर लगेगा। अब हम इस पेड़ को निकालेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं हम इसको यहाँ से दबाएंगे और स्प्रिंग को यहाँ से बाहर निकाल लेंगे। ये स्प्रिंग बाहर आ रहा है, ये नीचे वाला पेड़ है, ये यही रहेगा। ये वाला पेड़ हम रिप्लेस कर देंगे और इसमें ये वाला पेड़ लगा देंगे। इससे पहले हम इसको बिठा देते हैं। ये निकल गया, निकालना नहीं था। ये पेड़ हम इस तरीके से ये वाला कट यहाँ रखता है, इसको बिठा देंगे और इससे हमारी गाड़ी की हाइट उठने वाली है। इस तरीके से दबा करके हम लगा देंगे। ये लग गया, अभी और दबा देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमने यहाँ पर पेड़ लगा दिया है और ये कट हमने यहाँ रख दिया और ये पेड़ लग गया है। अभी हम गाड़ी की हाइट दिखाएंगे आपको और नया शॉकर, ये शॉकर इसमें फिट कर देंगे। तो दोस्तों ये नया शॉकर हमने लगा लिया है और इसको इस गन की मदद से लगा रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अभी हम गाड़ी जैक से उतार करके आपको दिखाएंगे कि गाड़ी के अंदर कितना हाइट उठ चुकी है। तो आप देख सकते हैं ये पहिया हमने लगा लिया है। ये हम अब पहिए को अच्छे करके टाइट कर देंगे। ये पहिए का नट अच्छे तरीके से बिल्कुल इनकी मदद से हम लोग कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये यहाँ पर कितना गैप होगा। यहाँ पर ये इतना गैप आ रहा था। उस साइड को लगाने से जो है ये गैप इतना उठ गया। अब गाड़ी में लोड पड़ेगा, कुछ भी होगा तो गाड़ी हमारी यहाँ तक आ जाएगी। और वो जो है इस तरीके से आप किसी भी गाड़ी को पीछे की साइड से उठा सकते हैं। पीछे का माउंट इसी तरीके से आते हैं, शॉकर माउंट भी बोलते हैं, तो शॉकर पैड भी बोलते हैं। तो आगे से कभी भी आपको अपनी गाड़ी उठवानी हो, पीछे की साइड से, आगे की साइड का भी पेड़ वगैरह आते हैं गाड़ी उठाने के, लेकिन आगे से ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। ज़रूरत हमेशा पीछे से गाड़ी उठाने की पड़ती है, जैसे कि हमने ये उठा करके और इसका क्या प्रोसेस है हमने आपको दिखा दिया है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर वगैरह करें। और किसी भी जानकारी के लिए आपको कोई भी जानकारी अगर चाहिए आप हमसे बिल्कुल मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। हम आपका हमेशा समय पर रिप्लाई देंगे और आपको सही सलूशन समझाएंगे कि किस काम का क्या प्रोसेस रहता है और क्या करना चाहिए आसान तरीके का और कम से कम खर्च में क्या हो सकता है। आपको वीडियो अच्छी तरह लाइक और शेयर करना ना भूलें।